कैचेस एंड पोनीज हैं। देखो देखो फ्रेंड्स, कितना क्यूट। ये मैं लगाती हूँ। हे मैं भी लगाती हूँ। नहीं अच्छा हाँ हम दोनों मिक्स करके लगाते हैं, शेयर करके। छोटे छोटे पोनियाँ इनमें और छोटे छोटे कैचेस हैं। फ्रेंड्स ये कुछ पेन्स हैं हमारी। ये क्लिप्स है ना, कितनी क्यूट है। फ्रेंड्स देखो कितना क्यूट कोरियन स्टाइल ब्रेसलेट है। और ये मेरा भी है। ये मेरा है। इस पे मेरा नेम भी लिखा है, ए लिखा है और यहाँ पे काफी सारे लेटर्स लिखे हैं, मगर ये मिक्स हो गए हैं। एंड ये है और ये क्लिप्स है ना, कितनी क्यूट बनी वाली। और ये मेरे पास पोनीज हैं। ये देखो बनी बिल्कुल आइडा जैसा लग रहा है ना। और ये कुछ फ्लावर्स हैं, फ्लावर्स वाले। और ये है ब्रेसलेट। एंड देखिए फ्रेंड्स, ग्रीन कलर की नेल पॉलिश छोटी सी, कितनी क्यूट है। और ये मेरे पास पिंक में है। यार हम लोग मिलके यूज करते हैं पिंक कलर की। एंड फ्रेंड्स देखिए कितनी क्यूट है क्लिप है। एंड ये ब्रेसलेट देखो, इस पे फ्लावर भी बना है। एंड ये एक और ब्रेसलेट है ना क्यूट। फ्रेंड्स हम लोग हैं एक्सेसरीज हमारी फिनिश हो गई। फ्रेंड्स आपको पता है हमारी गली में कितने सारे एनिमल्स हैं। शी